ये अलार्म घड़ी आपको भागने पर मजबूर कर देगी। क्योंकि एक अलार्म घड़ी है जिसके पास पहिए और बहुत तेज आवाज वाला अलार्म है। जैसे ही आप स्नूज दबाते हैं ये आपकी टेबल से कूदकर नीचे आ जाता है और पूरे कमरे में दौड़ने लगता है। इसे बंद करने के लिए आपको उठकर इसके पीछे भागना पड़ता है। ये उन लोगों के लिए बनाया गया है जिन्हें सुबह उठने में बहुत दिक्कत होती है और जो बार बार स्नूज दबाते रहते हैं। आप इसमें स्नूज का टाइम 1 से 9 मिनट तक का सेट कर सकते हैं या फिर स्नूज को पूरी तरह बंद कर सकते हैं। इसमें रात में देखने के लिए लाइट भी लगी है और ये AAA बैटरी से चलता है। इसे टीवी शो शार्क टैंक में दिखाने के बाद बहुत पॉपुलैरिटी मिली। इसका मकसद है आपको उठने के लिए मजबूर करना ताकि आप सुस्ती छोड़कर दिन की शुरुआत कर सकें।